अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको एक कश्मीरी सब्ज़ी दिखाना चाहती हूँ जो खाते भी हैं और इसकी खाने से बहुत फ़ायदे हैं। इसमें अगर ये खाएं तो वो शिफा मिलती है, फ़ायदे भी हैं। अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। ये आप देख सकते हैं, ये जो दिख रहे हैं मैं आपको तोड़कर भी बताना चाहूँगी सामने से। ये देखिए, इसको सोचल कहते हैं कश्मीरी में। ये और पकने के बाद कैसी होती है नहीं पता मुझे। बहुत टेस्टी, मज़ेदार बनती है सुना है, मालूम नहीं। खाने के बाद मैं बता सकती हूँ आपको, अभी तो मैंने नहीं खाया है, खाने के बाद बताऊंगी इसकी और क्या क्या फ़ायदे हैं। बस आज के लिए इतना ही।